अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, की हाल है। उम्मीद है सारे खैरियत नाल होसन। आज जनाब भाई बारिश हो रही है, बड़ा कमाल का मौसम बना हुआ है, देख सकते हो। बच्चे इंजॉय कर रहे हैं, नहा रहे हैं। गर्मियों की बारिश है जनाब, देख सकते हो मौसम ठंडा बन गया है। देख लो देख लो जनाब, कारीगर साहब लगे हैं तो सही रगड़ाई कर रहे हैं। और भी खावा भी रगड़ाइयाँ हो रही हैं बड़िया बेहतरीन करके। सुबह जनाब कटर लग सन गए जी, और मुनव्वत से लात तैयार हो जाती। जनाब फ्रंट डटा रहे हैं। पावा देखो जी जनाब, बड़ा सोहना पावा है। तू डटाल है कारीगर सीएनसी हो ये सही है जनाब। सीएनसी क्या बात है, बड़ी आला हो। मेरे ना मुकाबला कर ले ये बड़ा भी कारीगर इथे आया भाई, एडा कारीगर हो मैं आ जनाब बारिश होंदी भी है, लाइट बंद ना कीती हुई है जी, आ देख सकते हो। हाँ जी हमदा साहब, तुसी की कार जोड़ दी लक्कड़ ढूंढ रहे हो? वाह जी वाह। देखो जनाब इतने जोड़ ला के अपने कम का पीस बना ले से। लाया तो नहीं करना जनाब, लक्कड़ अगे बड़ी महंगी है जी। जनाब जोड़ लाते हैं, क्या बात है, बड़ी सफाई नाल लाते हैं। तुम देख सकते हो इन्होंने जोड़ लगे हुए। देख लो जनाब पटिशन ना है, बड़े मजबूत जोड़ जनाब, एल्फी के नाल, सिर्फ एल्फी लगी हुई। जनाब मैं दो ही दुकान ला गए, इधर लाइट बंद दे दो। देखो जनाब कारीगर वेले बैठे जी। हाँ बारिश हो रही है, देख लो जनाब। ऑर्डर भी आवे, सिर्फ मूवियां ही हैं।